मेरा नाम है मज़ा इकबाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जो प्रोडक्ट आपके लिए लेके आए रिव्यू जिसकी हम आपको देना चाह रहे हैं बहुत बड़ा ब्रांड है। अगर रेफ्रिजरेटर या अप्लाइंसेस में बात की जाए तो कंप्लीट होम अप्लाइंसेस के ब्रांड बना रहा है। अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान का जो सबसे इस टाइम टॉप ब्रांड में जो रेफ्रिजरेटर है जो पाकिस्तान का नंबर 1 फ्रिज है, तो उसकी बात की जाए तो बिल्कुल बैक साइड पे आप मेरे देखते होंगे LG का, जिसको नॉक भी कहा जाता है। फीचर की आए बात करते हैं, दिखाते हैं आपको इस फ्रिज में क्या फीचर है। सबसे पहली बात तो है कि ये साइड बाई साइड है। इसका एक तरफ आप देखेंगे तो कंप्लीट फ्रीज़र के साथ है ये, और यूसेज आसानी होती है, और दूसरी तरफ जो खोलेंगे अगर कैबिनेट की तरह है, ये कंप्लीट फ्रिज के तौर पे काम करता है। बात करते हैं सबसे पहले तो हम इसकी डिज़ाइन की बात की जाए तो ऐसा कोई भी इससे बेहतर डिज़ाइन कोई भी अभी पाकिस्तान में किसी फ्रिज का भी नहीं आ रहा। चाहे इसकी शीट की बात की जाए या इसकी बाकी फीचर की बात की जाए तो करीब आते हैं दिखाते हैं आपको इसमें क्या फीचर है। जो सबसे पहला फीचर इसमें आ रहा है नॉक जिसको कहा जाता है। ये डोर एंड डोर के साथ है। ज़रा बात टाइम आपको कोई चीज़ ऐसी चाहिए होती है कि सिर्फ डोर खोलना चाहिए तो आप ये विंडो खोल के वो चीज़ निकाल सकते हैं। डोर एंड डोर आप देखेंगे इस पर लिखा होगा कि यहाँ से आसानी के लिए। फिर एक और इसमें फीचर है, आप इसको अगर नॉक करते हैं तो लाइट जलती है, नज़र आ जाता है अंदर से कोई चीज़ जो देखना चाहिए आपको वो आपको नज़र आ जाएगी। सेकेंड फीचर इसका ये डिस्पेंसर के साथ है, और डिस्पेंसर में ये बहुत से ऑप्शन देता है। ये वाइट फ्रिज है जिसके गन आने से आपकी बहुत सारी चीज़ें कम हो जाती हैं। आपको डिस्पेंसर की ज़रूरत नहीं रहती है, आपको अलग से फ्रीज़र की ज़रूरत नहीं रहती है। इन्वर्टर के साथ भी आता है। नॉर्मल लोकल फ्रिज भी इन्वर्टर के साथ आ रहे हैं, लेकिन ये भी इन्वर्टर सीरीज़ भी है LG का, UPS के सोलर में चला सकते हैं। डिस्पेंसर में जितनी चीज़ें हैं इसमें क्या आपको दिखा दें, इसमें आप वाटर डिस्पेंसर से क्रश भी ले सकते हैं, वाटर भी ले सकते हैं और क्यूब्स भी ले सकते हैं। मतलब एक वक्त में आप ना पानी भी ले सकते हैं, इससे क्यूब्स वगैरह भी ले सकते हैं जिस तरह की आपकी रिक्वायरमेंट हो। कंट्रोल इसको वाईफाई से भी कर सकते हैं। पहले भी आपको बताया कि इनकी एप्लीकेशन होती है थिंक, ये आप डाउनलोड कर लें, मोबाइल से इसको ऑपरेट करें, ऑन करें, ऑफ करें, जो चीज़ लेना चाहिए वहीं से सारा कंट्रोल करें। हाइजीनिक फ्रेश के साथ है ये, एलिमेंटर लीनियर कंप्रेसर के साथ ही है। डोर खोलने में नॉर्मल फ्रिज में अगर किसी को भी आप करते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है, उसको खींचना ही हैवी होते हैं डोर, तो डोर लॉक के साथ भी आता है। आप ज़रा से इसको करते हैं प्रेस, डोर ऑटोमेटिकली खुल जाता है। ये सीजर फीचर है जो साइड बाई साइड किसी में अभी तक नहीं आ रहा, इसी टाइप का फीचर नहीं है। अब अंदर चलते हैं, इसकी अंदर से आपको इसका रिव्यू दिखाते हैं। मल्टी एयर फ्लो के साथ है ये, लो कॉस्ट आप देख रहे होंगे, नज़र होगा। हाइजीनिक फ्रेश है, ब्यूटी फ्री बॉक्स के साथ है, और जो पानी आप यहाँ पे लेते हैं वो कनेक्शन कहाँ पे है, वो यहाँ पे ये टैंक होता है, इसको आप फिल करते हैं तो ये कनेक्शन पंप से डिस्पेंसर में आ जाता है, वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। नीचे बॉक्सेस की बात करें, फ्रेश बैलेंसर के साथ है, बॉक्स है, लॉक के साथ है। वेजिटेबल यूज़ करना चाहिए उसके लिए आप इस तरफ रखें, फ्रूट के लिए करना चाहिए तो एक बटन ऐसे यूज़ कर सकते हैं। डोर में की बहुत ज़्यादा गुंजाइश होती है। नॉर्मल फ्रिजों की डोर में गुंजाइश, डबल डोर में इतनी गुंजाइश नहीं होती है जितनी गुंजाइश इस फ्रिज के अंदर आ रही है। ये था इसका फ्रिज पोर्शन। अब इसके फ्रीज़र की बात करते हैं। फ्रीज़र जैसे ही खोलते हैं वैसे ही मल्टी एयर फ्लो के साथ है, वो चीज़ें ऐसी 100% चीज़ें फ्रेश रहेंगी। और ये चीज़ दे रहा है जो है डिस्पेंसर के तौर पर यूज़ होता है, फ्रिज के तौर पर दूध के लिए, आसान चीज़ों के लिए यूज़ होता है। ये कंट्रोल इसका टेम्परेचर आपको बताया, LED लाइट वैसे ही इसकी इस तरफ लाइट है, डोर कूलिंग के साथ होता है। ये भी नॉर्मल जैसे LG के जितने फ्रिज आते हैं दोनों में LED लाइट है। बोतल वगैरह के लिए रैक है, बेहतरीन स्टेनलेस स्टील, ये भी आपको दिखा देते हैं। और बात करते हैं अगर इसके बाइट से कंट्रोल की तो नॉर्मल वैसे ही आप अलग अलग इनको कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रीज़र के अलग से कंट्रोल कर सकते हैं, फ्रिज को अलग से कंट्रोल कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन दिए होते हैं। फ्रीज़र के टेम्परेचर अपनी मर्जी से रखें, फ्रिज का अपनी मर्जी से रखें। और वाईफाई की सहूलत तो आपको बताई है कि वाईफाई के साथ है। ये टॉप सीरीज़ है LG की, इसके अलावा और भी बहुत से मॉडल आते हैं, लेकिन जो सबसे टॉप मॉडल है LG का वो यही फ्रिज आ रहा है। इससे बेहतर अभी तक कोई भी LG का फ्रिज पाकिस्तान में नहीं है जिसमें इतने बेहतर फीचर हो। तो अब तक के लिए इतना ही। थैंक यू।